ग्लो करते स्टार्ट, चलते हैं। देखो फिर टेढ़ा हो गया, हमेशा की तरह फिर टेढ़ा हो गया। वाह वाह। चलिए इसको कर लेते स्ट्रेट और चलते हैं। चलो भाई गेट खोलो। चल चल मित्र, गेट खोल। चलो गांव जैसा एरिया लग रहा है, कंट्री साइड लग रहा है ये। लेफ्ट राइट दोनों तरफ खेती हो रही है, तो कंट्री साइड ही है। वो तेरी, ध्यान नहीं दिया मैंने। और 80 के ऊपर स्पीड जा रही है ट्रक की। कंट्रोल गुरु कंट्रोल, नीचे नहीं आ जाना।